सभी श्रोताओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आरोग्य धाम चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के बीच AWPL स्लीपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का एक अमेजिंग प्रोडक्ट कफ डॉग के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। आप लोग वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखिएगा ताकि कफ डॉग के बारे में विस्तृत जानकारी आप लोगों को मिल सके। कफ डॉग मूल रूप से सर्दी, खांसी और कफ में कार्य करता है। कफ डॉग गले की जलन और सूजन को कम करने में सहायक है। गले की खराश को कम करता है, गले के कफ को निकालकर बाहर करता है, गले की सभी समस्याओं को यह दूर करता है। यह श्वसन पथ से बलगम को ढीला कर बाहर निकालता है, जिससे कि छाती की जकड़न कम करने में सहायक है। कफ डॉग पुराने से पुरानी खांसी को ठीक करने में सहायक है। सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, हर तरह के खांसी में कफ डॉग कार्य करता है। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखकर AWPL स्लीपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड ने काफ़ी रिसर्च के बाद कफ डॉग का निर्माण किया है। कफ डॉग प्राकृतिक जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनाया गया है। ये लगभग 14 प्रकार की जड़ी बूटियों के मिश्रण से बना है। इसमें है एलोवेरा है, शहद है, वासा है, अपमार्ग है, पिपली है, तुलसी है, सौंठ है, मुलेठी है, नागरमोथा है, सोमलता है, दालचीनी है, कंटकारी है, पिपरमिंट का सत्व है और लौंग है। इन सभी जड़ी बूटियों के बारे में आप गूगल पर जाकर बारी बारी से भी सर्च कर सकते हैं। सबकी विशेषता आपको मालूम चल जाएगी। इसलिए आप लोग किसी भी तरह की खांसी, कफ में एक बार कफ डॉग का इस्तेमाल अवश्य करें। आप लोगों को फायदा अवश्य पहुंचेगा। मैं इसकी खाने की विधि के बारे में थोड़ा बता देता हूं। वयस्क लोग इसको 15 से 20 ml लेंगे सुबह शाम खाना खाने के 1 घंटा बाद। 5 वर्ष के बच्चे को 5 ml, 10 वर्ष के बच्चे को 10 ml। बच्चे को डॉक्टर के परामर्श के बाद ही कफ डॉग का सेवन कराएं। इसका सेवन के समय फ्रिज का पानी बिल्कुल नहीं पिएं। कोल्ड ड्रिंक्स का सेवन नहीं करें। जंक फूड, फास्ट फूड का सेवन नहीं करें। भरपूर मात्रा में पानी पिएं। हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन करें। और गर्भवती महिलाएं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका सेवन नहीं कराएं। और मैं लास्ट में यही कहूँगा कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग सब्सक्राइब अवश्य करिएगा ताकि मैं भविष्य में कोई भी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। कफ डॉग या AWPL से संबंधित किसी भी प्रोडक्ट के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप हमसे कभी भी संपर्क कर सकते हैं। मैं आपकी सहायता के लिए सदैव तैयार हूँ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।